राधा छोटे से गांव में रहती बस। उसका गांव बहुत ही सुंदर था, जहां हर तरफ फूल ही फूल थे। दिस गांव पहाड़ों और नाडी के बीच इन था। नाडी का पानी बिल्कुल साफ था और पहाड़ों से घिरा ग्लोइंग था। राधा को अपना गांव बहुत प्यारा था। शीपेड, पंछी और जानवर सभी प्यारे थे। हर सुबह वो इन सब के साथ खेलती बस और थम देखकर खुश होती बस। दिन राधा जंगल के नीर खेल रही बस। उसने कुछ अजीब देखा। उसने देखा ऑफ पेदोन के नीचे कुछ चमक रहा था। पेदोन के नीचे अब पैथ चमक रहा था। वो हजारों ओनलीरों ऑफ तरह चमक रहा था। ऐसा लग रहा था अस वो पाथ अनि मैजिक से भरा हो। राधा को बहुत क्यूरियोसिटी हुई। वो जाना चाहती वॉज ऑफ दिस पाथ कहां जाता है। उसने सोचा ऑफ दिस पाथ उसे अनि नई और अद्भुत जगह ले जाएगा। राधा चमकते हुए रास्ते से अट्रैक्ट देकर जंगल इन चली गई। उसने सोचा ऑफ दिस सफर उसके जीवन का सबसे रोमांचक अनुभव होगा। जंगल बहुत सुंदर था। हर तरफ हरियाली बस और पेड़ों से गुजरने वाली हल्की हल्की हवा अलग ही सुकून दे रही बस। हर तरफ सेफ्ट फूल खिले हुए थे। दिस फूल जंगल को और भी ज्यादा खूबसूरत बना रहे थे। असैनी ने सेफ्ट मोतियों का हार पहना दिया हो। पेड़ों पर पंछी मीठे मीठे सॉन्ग्स गा रहे थे। उनकी मधुर आवाज से पूरा जंगल जीवंत हो उठा था। असाफ लेक सन में चमक रही थी। लेक का पानी इतना साफ था और नीचे के पत्थर भी दिख रहे थे। शाइनिंग ग्लोइंग पाथ लेक तक जाता था। दिस पाथ एसएनी ने सोने से बना दिया हो, इतना रोशन था। राधा ने टोडे तक इतनी सुंदर जगह नोनी सी बस। उसके चेहरे पर हैरानी और खुशी साफ दिख रही बस। शी बहुत खुशी और शांति महसूस हुई। दिस जगह उसके लिए नई दुनिया जैसी बस, जहां ओनली सुकून और खुशी बस। ऐसी वो चाली। उसने अब बूढ़े आदमी को सिया। बूढ़ा आदमी अब पुरानी कहानी का हिस्सा लग रहा था। वो लेके के किनारे शांति से बैठा था। उसकी आंखों में ना अजीब सी शांति बस उसने जिंदगी के सारे राज जान लिए हो। बूढ़े आदमी ने राधा को सीकर मुस्कुराया। उसकी मुस्कुराहट इना अलग ही प्यार और अपनापन था। वो बहुत वाइज और काइंड लग रहा था। उसकी आंखों ने जिंदगी का तजुर्बा और अंडरस्टैंड दिख रही बस वो सब कुछ अंडरस्टैंड गया हो। हेलो लिटिल वन, उसने कहा। उसकी आवाज में एक जादुई मिठास थी। वेलकम टू द फॉरेस्ट ऑफ पर्ल्स। राधा ने चारों तरफ सिया। उसकी आंखों में आश्चर्य था। पर्ल्स? उसने पूछा। वो सेडिसन? उसने उत्सुकता से पूछा। बूढ़े आदमी ने धीरे से हंसी। दिस पूरा जंगल ही मोतियों से बना है, उसने कहा। उसकी आंखों में चमक थी। बट यू देम ओनली ओपन हार्ट से देख सकती हो। उसने सेफ्ट फ्लावर्सों ऑफ तरफ इशारा किया। हर फूल इन पानी की एक बूंद वास जैसे मोती। सन में वो मोतियों ऑफ तरह चमक रहे थे, जैसे टोई जादू हो। राधा सरप्राइज्ड रह गई। उसने कभी ऐसे सुंदर और अद्भुत जंगल को नहीं देखा था। हर तरफ चमकते हुए मोती और रंग बिरंज फूल थे। उसने एक मोती को टचने के लिए हाथ बढ़ाया। डोंट, बूढ़े आदमी चिल्लाया। दिस मोती ओनली देखने के लिए है, छूने के लिए नहीं। बट अब तक बहुत देर हो चुकी थी। राधा ने मोती को छू लिया था और उसके बाद सब कुछ चेंज गया। ऐसी राधा ऑफ फिंगर्स पानी को छूवेंटन जंगल चेंज गया। पहले जो जगमगाता था अब अंधेरा और भयानक लगने लगा। शाइनिंग ग्लोइंग पाथ सिंगिंग अब हो गया। राधा ने देखा ऑफ उसके कदमों के नीचे से रास्ता धीरे धीरे गायब हो रहा था। फूल मुरझा गए। लेक गंदी हो गई। मैजिक सिंगिंग अब हो गया। जो पहले सपने जैसा था अब भयानक सपना बन गया था। राधा को बहुत बुरा लगा। शी अंडरस्टैंड कम गया ऑफ असने क्या गलती ऑफ वास। उसने अपने स्वार्थ के कारण सब कुछ खो दिया। जंगल ऑफ ब्यूटी मोतियों को रखने इन नॉन लिव वास। दिस देन देयर मैजिक ऑफ कदर डूइंग इन वास। दिस मैजिक तब तक था जब तक लोग इसकी कदर करते थे, बिना any स्वार्थ के। बूढ़े आदमी ने प्यार से उसका हाथ सहलाया। इट्स ऑल राइट, उसने कहा। गलतियां सबसे होती हैं, बट उनसे सीखना जरूरी है। यू टुडे अब बहुत इंपॉर्टेंट लेसन सीखा है। दिस सबक तुम्हें हमेशा याद रहेगा। ट्रू ब्यूटी सेल्फलेसनेस इन है। एनी चीज को अपने नियर रखने इन नॉन लेन। जब हम बिना एनी स्वार्थ के कुछ करते हैं, तभी हम सचिन उसकी कदर करते हैं।